नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिनव और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अभिनव कंठ। आज मैं बात करने वाला हूं कि आप आईफोन 10 के रिंगटोन्स, वॉलपेपर्स एंड अदर चीजें कहां से और कैसे प्राप्त करें एक जगह से। तो यह जानने के लिए मेरा वीडियो देखते रहिए लास्ट तक। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो देखते रहिए आगे। आईफोन 10 के वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स एंड अदर स्टफ डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में जाना होगा ऐसे, और फिर आपको सर्च करनी होगी यहाँ पे ZEDGE और फिर से सर्च कर लेना है। आपको ये मिलेगा। उसके बाद इस पे इंस्टॉल पे क्लिक करना है और इसे इंस्टॉल होने देना है। और जैसे देख रहे हैं आप, इंस्टॉल हो रहा है, उसका इंतज़ार करते हैं। अब देखिए इंस्टॉल हो चुका है। अब ओपन पे क्लिक करना है और ये जो जो परमिशन मांगे इसे दे देना है, कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद हमें इसके सर्च में जाना है और यहाँ पे सर्च करना है iPhone 10X और फिर से सर्च कर देना है। अब यहाँ देख रहे हैं आईफोन 10 से रिलेटेड वॉलपेपर्स, लाइव वॉलपेपर्स, रिंगटोन्स हैं, नोटिफिकेशन टोन आपको सब मिल जाएंगे। तो आप रिंगटोन्स पे क्लिक करते हैं तो ये रहा आपको आईफोन 10 के रिंगटोन्स। मैं आपको सुना देता हूँ। तो ये थे कुछ आईफोन 10 के रिंगटोन्स। अब हम जाते हैं इसके वॉलपेपर्स में। तो आप देख सकते हैं यहाँ आईफोन 10 के सभी वॉलपेपर्स हैं और आप चाहें तो इसे यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ 3 डॉट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे और ये आपसे परमिशन मांगे आप फाइल का, वो दे दीजिएगा आप। और ये डाउनलोड हो चुका है। आप यहाँ देख सकते हैं लिखा गया डाउनलोड हो गया और ये ऐड पे हो रहा है। तो आप देख सकते हैं इसके वॉलपेपर से जो वॉलपेपर डाउनलोड करना है आपको उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ 3 डॉट्स पे क्लिक कीजिए, डाउनलोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। उसके बाद बात करें इसमें लाइव वॉलपेपर्स की, तो 222 लाइव वॉलपेपर्स हैं आईफोन 10 के लिए, जो कि देख सकते हैं आप इस तरह हैं। तो आप चाहें इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ये लोड लेने में समय लग रहा है। उसके बाद बात करें नोटिफिकेशन टोन्स की, तो आप सुन सकते हैं। तो ये थी कुछ बातें जिससे आप आईफोन के रिंगटोन्स, आप चाहें तो अदर वॉलपेपर्स भी डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से, जो कि आप देख रहे हैं। तो ये थी कुछ इंटरेस्टिंग ऐप्स जिनसे आप फ्री में वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं। थैंक यू। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आगे जो भी वीडियो डालूँ आप तक सबसे पहले पहुंचे। और ऐसे ही देखते रहिए मेरा चैनल।